Hi friends, this is Amit Ahuja and welcome to a new video. और जो आज का वीडियो है फ्रेंड्स, ये एक मेरा सवाल है और मैं अपने जितने भी टेक्नीशियन भाई हैं, ये मेरा उनसे सवाल है कि और उनसे मेरी ये गुजारिश है कि वो मेरी इस चीज़ में थोड़ी और थोड़ी भी क्या बथेरी मदद करें, क्योंकि हमारे जो YouTube फैमिली है, जो भी मतलब हमारे चैनल के जितने भी टेक्नीशियंस हैं, सारे वेल क्वालिफाइड हैं, सब कुछ है। तो मेरा उनसे एक ही सवाल ये है कि आप थोड़ा मुझे ये बताइए कि अगर आपका कहीं पे भी, जिसे हम बोलते हैं वैक्यूम लीक हो रहा है या एयर कहीं घुस रही है, अनवांटेड अनमीटर्ड एयर, तो आप कैसे पता लगाएंगे? मतलब आपके पास क्या तरीका है जो आप यूज करते हो जिससे कि आप ये पता करते हो कि भाई ये इसमें एक वैक्यूम लीक है। बेसिकली क्या है कि जो एयर है, एयर का ऑपोजिट है वैक्यूम, करेक्ट? जब हमारा इंजन स्टार्ट होता है तो वो बेसिकली सक्शन जब पिस्टन करता है तो वो वैक्यूम क्रिएट करता है। अगर मैं कहीं गलत हूं तो आप मुझे बिल्कुल करेक्ट करें। और जब वो बंद हो जाता है तो बेसिकली क्या है कि जो भी जगह है उसमें एयर प्रेशर आ जाता है, वो एटमॉस्फेरिक प्रेशर जो होता है, राइट? अब ये जितनी भी चीजें हैं, ये मास एयर फ्लो सेंसर, एयर फ्लो मीटर, मास एयर, ये मैनिफोल्ड एब्सोल्यूट प्रेशर, इनटेक एयर टेम्परेचर, ईजीआर, बूस्ट, बैरो, ये जितने भी हैं ये सारे एयर के ही मॉनिटरिंग सिस्टम्स हैं, करेक्ट? और बिना एयर के, बिना हवा के हम जिंदा नहीं रह सकते। बिना हवा के आपकी कंबशन नहीं हो सकती। अगर मैं कहीं गलत हूं तो आप मुझे बताइए। टेक्निकली स्पीकिंग इतने मैंने केसेस देखे हैं और देखता आता हूं, एंड लॉट ऑफ पीपल यूट्यूब पे भी, मतलब व्हाट्सएप पे मैसेजेस वगैरह करते हैं कि ये प्रॉब्लम हो रही है, वो प्रॉब्लम हो रही है। हमारे जितने भी टेक्नीशियंस हैं, हम लोग टोटली जो मैं देखता हूं, हम लोग टोटली फ्यूल की तरफ कंसंट्रेट करते हैं, राइट? फ्यूल की तरफ कंसंट्रेट करते हैं। और एयर की तरफ आप किस तरीके से मापोगे? एयर के लिए आपके पास सिर्फ और सिर्फ, हमारे पास सिर्फ और सिर्फ जो है एक स्कैनर है, जिससे कि हम वो जो उसकी कैलिब्रेटेड वैल्यूज हैं उनको पढ़ रहे हैं कि अगर वो बोलता है भाई मास एयर फ्लो सेंसर या एयर फ्लो मीटर, एएफएम जो है, या मैप में या व्हाटएवर, बूस्ट में, जो ये आ रही है एयर, हमारे पास क्या तरीका है पता करने का कि क्या आ रही है क्या नहीं आ रही? सिर्फ स्कैनर, राइट? और उसी पे हम डिपेंडेंट हैं। और अगर मैं आपको अब ये जो आज चीज दिखा रहा हूं, इसमें यह है कि गाड़ी में आपका फॉल्ट नहीं आ रहा है, चेक इंजन नहीं आ रहा है, लाइव डेटा में भी आपकी जो एयर सेंसर है, एयर फ्यूल जो मास एयर फ्लो सेंसर है, वो आपको सही रीडिंग दे रहा है, कोई चेक इंजन लाइट नहीं है। लेकिन गाड़ी जो है पेट्रोल ज्यादा खा रही है। और ये मेरे अपने साथ जब प्रॉब्लम है तो मैं, अगर ये प्रॉब्लम होती है तो आप इसको किस तरीके से डायग्नोज करोगे? मैं बताता हूं मैंने क्या किया, और अगर आपको लगता है कि वो तरीका सही है तो ठीक है। आपके पास कोई और तरीका है इसी प्रॉब्लम को पता करने के लिए तो डेफिनेटली आप मुझे बताइएगा। सो लेट अस नाउ गो टू द स्कैनर, मैं आपको दिखाता हूँ।
ओके फ्रेंड्स, जो गाड़ी इन क्वेश्चन है वो सिविक है। जाके वो मीटर पे दिखा कोई चेक इंजन आ रही है क्या? कोई चेक। ओके, आप लोगों ने देखा कि उसमें इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में कोई चेक इंजन लाइट नहीं है, राइट? डायग्नोसिस फ्रेंड्स, बात यह है, ये सारी चीजें दिखाने का मकसद ये है कि जो एयर है, अगर हमारी अनाप शनाप एयर आती है तो वो हम लोगों का कितना नुकसान करती है। जो गाड़ी चलाने वाला है, जो ओनर है, उसका कितना नुकसान होता है, और एज अ टेक्नीशियन हम कितना परेशान होते हैं। तो बेसिकली मकसद मेरा ये है कि आप कौन सा ऐसा तरीका इस्तेमाल करते हो, पूछने का मेरा ये भी मकसद है कि आपको ये पता लग जाए कि ये देयर इज़ अ प्रॉब्लम। और अब मैं आपको दिखाता हूँ कि इंजन सिस्टम में अगर मैं जा रहा हूँ, रीड फॉल्ट कोड, कोई ट्रबल कोड नहीं है, राइट? एग्जिट, ओके, रीड डेटा स्ट्रीम। हम एक काम करते हैं कि हम लोग वी कैन टेक शॉर्ट टर्म फ्यूल ट्रिम, एयर फ्लो लैम्डा, क्योंकि ये वाइड बैंड है। ओके, लॉन्ग टर्म फ्यूल ट्रिम, एयर फ्यूल रेशियो, एयर फ्यूल सेंसर, एंड fuel injector, okay, mass airflow sensor, map sensor, right? जो भी हमको लेना है ये रहे आपके सामने। जो शॉर्ट टर्म फ्यूल ट्रिम है, मैंने आपको पहले भी बोला था कि अगर 1 से नीचे आ रही है तो गाड़ी मेरी रिच चल रही है, राइट? आप देख रहे हो मास एयर फ्लो सेंसर की जो एयर है 2 पॉइंट सम ग्राम्स पर सेकेंड है। मैप सेंसर की विद इन वैल्यू है। इसको आप अगर ध्यान से देखो तो उतना, अगेन, हम क्या रीड कर रहे हैं, हमारी जो टेक्निकली 14.7 होनी चाहिए, लेकिन ये कहीं ना कहीं 15 तक भी जा रही है, राइट? अगर आप ध्यान से देखो। बट इससे हमें क्या पता लग रहा है, और इससे हमारे को ये जरूर पता लग रहा है कि मेरी जो गाड़ी है, और ये मैं खुद वाउच कर सकता हूं कि मेरी जो, एक बार को रेस दे, हल्की भी रेस दियो, ज्यादा नहीं, छोड़ दे। अजीब चीज ये हो रही है, अगर आपने ध्यान दिया होगा कि जब मैं रेस देता हूं तो मेरी लैम्डा वैल्यू जो शॉर्ट टर्म फ्यूल ट्रिम है वो परफेक्ट 1 पे आ जाती है, राइट? एक बार हल्की भी रेस दियो, ये देखो, जबकि ये रिच होना चाहिए, ये लीन आउट हो रहा है, राइट? तो अब ये जो सिचुएशन है ये क्या है, और अब मैं आपको दिखाता हूं माय फ्रेंड्स कि ये जो सिचुएशन है ये है क्या, और ये कितना हमारे को तंग करती है। और लाइक आई सेड, एयर के ऊपर हम लोग बिल्कुल तवज्जो नहीं देते हैं, फ्यूल के पीछे भागते रहते हैं कि रेल प्रेशर कम है, ये है, फ्यूल की वॉल्यूम कम है, फ्यूल का प्रेशर कम है, कभी फ्यूल पंप को कर रहे हैं, कभी, मैंने एक्सट्रीम केसेस में और कई केसेस में ये देखा है कि लोगों ने ECM अल्टी करे हैं। अब इस वाली सिचुएशन में आपके सामने अगेन यू कैन सी 0.92, मतलब लैम्डा 1 से कम है ये, ओके। सो गाड़ी मेरी रिच चल रही है, और रिच क्यों चल रही है?
कि कहीं ना कहीं उसको जो एयर है वो आ रही है और ECU जो है उसको फ्यूल से कॉम्पनसेट कर रहा है। ये जो डेटा आपको आ रहा है ये बेसिकली मेरा जो ऑक्सीजन सेंसर है वो उसका डेटा है। तो वो ये बता रहा है कि आपकी गाड़ी जनाब रिच चल रही है और मुझे पता नहीं लग रहा है कि हो क्या रहा है और इसमें क्या करा जाए। तो लेट अस फाइंड आउट इसका सोल्यूशन क्या है। और लाइक आई सेड जो सोल्यूशन मैं आपको दिखा रहा हूँ, इसके अलावा भी अगर आप लोगों के पास कोई सोल्यूशन है एयर साइड को देखने का तो आप मुझे प्लीज कमेंट सेक्शन में भी बताइएगा, मुझे व्हाट्सएप भी करिएगा। तो लेट अस गो टू द कार नाउ। ओके फ्रेंड्स, जो मैं इक्विपमेंट यूज कर रहा हूं मुझे ये क्लियर हो गया कि मेरी जो गाड़ी है वो लीन चल रही है और मेरे पास कोई फॉल्ट कोड नहीं है। अपने आप को तसल्ली देने के लिए, अपने आप को एक तरीके से वो करने के लिए कि भाई या तो मेरा मास एयर फ्लो सेंसर का डेटा दे रहा है मुझे, राइट, या फिर जेन्युइनली मेरा कहीं ना कहीं वैक्यूम लीक है। तो अपने आप को अगर मुझे सेटिस्फाई करना है तो मैं कैसे करूंगा। सो लेट अस सी। मैं जो इनटेक मैनिफोल्ड है, मतलब इसकी जो मुझे ये स्मोक मशीन है, ये मैंने स्मोक ऑन कर दिया है। ये देखिए आप, अगर ये बंद करता हूँ, बंद कर, ये देखो ये प्रेशर बढ़ता है इधर। ओके, छोड़ दे। ओके, नाउ लेट मी सी कि क्या मेरा ये प्रॉब्लम है यहाँ लगा। हाथ हटा अपना। टॉर्च लगा। ये देखो फ्रेंड्स, और ये पास में जाके दिखा, ये देखो ये कहां से ये लीक कर रहा है। ये देखो मेरा जो वैक्यूम लीकेज है, जो मुझे डाउट था, वो मेरा एब्सोल्युटली वेरीफाई हो गया है। और साहिल तू दिखा कहाँ पे है ये सर टोटल बॉडी वाली इसमें नीचे वाले पाइप में, इस वाले से नीचे वाले में, इससे नीचे वाला, राइट जी। तो अगर ये स्मोक मशीन नहीं हो तो क्या हमें पता लगेगा कि यहां से लीकेज है? नहीं सर। तो ये देख लो फ्रेंड्स, बंद कर दे। तो बेसिकली कहने का मतलब ये है कि हम लोग लाखों रुपए के स्कैनर्स लेते हैं, करेक्ट, लाखों रुपए के स्कैनर्स लेते हैं और स्कैनर की लिमिटेशन कहां तक है कि जो उसके पास सेंसर का डेटा है वही वो आपको दिखाएगा, राइट। स्कैनर आपको ये नहीं बता सकता कि जहां पे उसका जो सेंसर का डेटा जहां पे वो नहीं आ रहा है, तो अगर उधर से प्रॉब्लम है तो स्कैनर आपकी कोई मदद नहीं करेगा। इसीलिए मैं हर बार कहता हूं कि हर टूल का अपना एक मकसद है। अब कुछ टिप्स जरूर हैं। पिछली बार मैंने आपको ये दिखाया था कि की ऑन इंजन ऑफ अगर आप रखते हो और आपको ये दिखता है कि मेरा जो बैरो और मैनिफोल्ड प्रेशर सेंसर एक्चुअली ठंडे में सेम होना चाहिए, लेकिन अगर बाई चांस आपको ये दिखता है कि जो आपका बैरो है, बैरो से ज्यादा जो है वो आपका मैनिफोल्ड एब्सोल्यूट प्रेशर है, तो यू नो देयर इज समथिंग जहां से एयर आ रही है। तो बेसिकली ये जितने भी सेंसर होते हैं ये कैलिब्रेटेड होते हैं, ये वही डेटा के लिए कैलिब्रेट होते हैं जो कि ECM को देखना है। और एयर जो है, लाइक आई सेड, एयर के ऊपर हम लोगों की बिल्कुल तवज्जो नहीं होती। एंड टेक्निकली
एयर जो है चाहे वो ज्यादा हो चाहे वो कम हो, आपके लिए कंबशन में बहुत बड़ी प्रॉब्लम करती है, आप भी जानते हो। ये सारी जो चीजें हैं अभी तो मैंने आपको ये दिखाया है। डीजल की गाड़ियों में इमेजिन करो, टर्बोचार्ज गाड़ियों में इमेजिन करो कि क्या हो सकता है। सो वी विल कीप द वीडियो टिल हियर। और ये कोई मेरे को आपको कोई ये टूल प्रमोट करने के लिए नहीं दिखा है, ना मुझे कोई प्रमोट करना है। कहना इतना है कि आपको अगर कोई भी ऐसा टूल मिलता है आप खुद लें, और अगर आपके पास कोई इससे बेहतर तरीका है और आप लोग क्या करते हो वो थोड़ा मुझे भी बताओ कि टूल के अगर इन्वेस्ट करें बिना अगर अपना काम होता है तो क्यों ना कर रहे हैं। So till we meet again with a new video, this is Amit Ahuja. Bye bye.